तो हेलो दोस्तों, ये है होंडा की अमेज और ये गाड़ी आ रखी है फुल सस्पेंशन का काम होने के लिए। तो देख सकते हो सारा कुछ हमने निकाल रखा है। सस्पेंशन चिमटा हो गया, जंपिंग रोड बूस्ट हो गया, साथ में आपका चेसिस हो गया, ये हमने निकाल रखा है। साथ में स्टीयरिंग रैक भी निकाल रखा है। यहाँ से आप देख सकते हैं कॉलम निकल रखा है। बाकी इसका पार्ट्स दिखाता हूँ आपको। ये है मेन सस्पेंशन का पार्ट, जिसमें लो आर्म है, आर्म जिसे कहते हैं चिमटा। बाकी जंपिंग रोड बूस्ट का वो जो बूस्ट लगे है वो है। देन आप देख सकते हो लिंक रोड, जो कि तो यहाँ पे हमारा सॉकर माउंट डाला जाएगा। हमारा सॉकर ओके है, ओके कंडीशन में है दोनों साइड का। तो ये है सॉकर माउंट जो कि अंदर तरफ से आएगा सॉकर के ऊपर, जो कि हमारा फ्री हो जाता है। तो ये नया सॉकर है, तो दोनों साइड ये सॉकर माउंटिंग डाला जाएगा।